أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله آج ہم انٹنسیو فور شروع کرنے جا رہے ہیں. انٹنسیو فور کا موسٹلی کانٹینٹ ہم انٹنسیو تھری میں کور کر چکے ہیں. لائک استاد نے جو ہے یہ استغفار اینڈ انقلاب آف فیملیز یہ انٹنسیو فور میں کروائی ہیں جو کہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں. ایک اور چیز کے تھوڑا سا پیٹرن ہم ڈفرینٹ کر رہے ہیں کیونکہ استاد نے جو ہے پہلے انٹنسیو فور کے پہلے ڈیز میں آپ کو اسم فعل حرف کی پہچان کروائی ہے قرآن کے اندر سے, اور اس کے بعد انہیں ثلاثی مجرد فیملیز کو فوکس کیا ہے. تو ہم پہلے ان کو فوکس کرنے جا رہے ہیں ثلاثی مجرد فیملیز کو, اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم پہچان کی طرف آئیں گے. لیٹس سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاسٹ انٹنسیو میں ہم لوگوں نے ثلاثی مجرد مزید فی کو پڑھا تھا, اور اس سلسلے میں ہم نے اس کی 8 فیملیز پڑھی تھی. آج ہم ثلاثی مجرد اونلی 3 لیٹرز ورب پڑھنے جا رہے ہیں, اور اس کی ہم 6 فیملیز پر فوکس کریں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے آپ دیکھیں ثلاثی مجرد مزید فی کی طرح ہم نے اس میں یہ دیکھا تھا کہ ہمارے پاس جو ہیں 6 فیملیز ہیں. کون سی؟ نثر ینصر, ضرب یضرب, فتح یفتح, سمع یسمع, اینڈ حسب یحسب, کرم یکرم. یہ ہمارے پاس 6 فیملیز تھیں. اس میں اگر آپ غور کریں تو یہ جو 3 فیملیز ہیں ان کو آپ ایک گروپ میں رکھ سکتے ہیں, کیونکہ ان تینوں کا جو فعل ماضی ہے یہ آ ہے, رائٹ. یہ ان کی زیر یا پیش کہیں نہیں آتا, لائک ناصرا, ضرب, فتح. بٹ یہ جو 3 فیملیز ہیں یہ ڈفرینٹ آ رہی ہے, لائک سمیع, حسیبہ, ان کو آپ ایک گروپ میں رکھ سکتے ہیں. اینڈ دین کیونکہ ان کے جو درمیان والا لیٹر ہے عین لیٹر جو ہے اس کے نیچے کسر آ رہے ہیں. اینڈ دین کاروما یا کرمو, اس کو آپ ایک گروپ میں رکھ سکتے ہیں. تو اس کو بھی ہم 3 گروپ میں ڈیوائڈ کر رہے ہیں. نثر ضرب فتح گروپ نمبر 1, سامیا حسیبہ گروپ نمبر 2, اینڈ دین کاروما گروپ نمبر 3 آپ کے پاس آ گیا. آج ہم گروپ نمبر 1 کو فوکس کرنے جا رہے ہیں. لیٹس سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ ہمیں ثلاثی مجرد 3 لیٹر ورڈ پڑھنے جا رہے ہیں, اور یہ ہم نے لاسٹ انٹینسیو میں بھی جانا تھا کہ اس میں فعل کی دنیا میں جو ورب ہوتا ہے عربی زبان کے ورب جو ہیں صرف 3 لیٹر روٹ ورڈز پر مشتمل ہوتے ہیں, ان کے اندر پھر ایڈ آن ہوتے ہیں مزید فی لیٹرز ایڈ ہوتے ہیں. تو اس میں بھی اگر دیکھیں تو اور 3 لیٹرز ہوتے ہیں, فرسٹ لیٹر کا نام ہوتا ہے فا لیٹر, سیکنڈ لیٹر کا نام ہوتا ہے عین لیٹر, اینڈ تھرڈ لیٹر کا نام ہوتا ہے لام لیٹر فا اعلیٰ. یہ آپ کے پاس ایک اس کا ڈائی بن جاتی ہے اس ورب کی. تو اسی کے اندر جب ہم پٹ کرتے ہیں ویلیوز کو, ایک فا لیٹر کا نام ہو گیا نون, عین کا ہو گیا سعد, اینڈ لام کا ہو گیا را, ناسارا, اور ناسارا یہ ہم نے ورب بنایا. اس کو ہم مزید جو ہے ایکسپلین کریں گے نیکسٹ. ابھی ہم اس کو اپنا فوکس کرتے ہیں نصرا فیملی کا. ہم پوری یہ دیکھتے ہیں, گردان دیکھتے ہیں. لیٹس سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے ورڈ میننگ پہ اگر آپ جاتے ہیں تو اس میں جو ہے نصرا ورڈ میں آپ کے پاس کسی بھی کام کی وسعت آ جاتی ہے, پھیلنا, آگے بڑھنا, حرکت, اور اسی طرح کے مزید معنی رکھنے والے افعال اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. Let's start. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نثر ینصر, نثر فعل ماضی ہے, ٹھیک ہے. یہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں اس لیے میں اتنا فوکس نہیں کری, ہم اس پہ آ کے تھوڑا سا فوکس کریں گے. لیٹس سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نثر نثر ینصر نصرت فہو ناصر, نثر ینصر نصرت فہو ناصر, نصیرا ینصر نصرت فہو منصور, الامر منہ انصر ولیہ عنہ لا تنصر, الدرب منہ منصر منصر و منصرۃ. یہ ہمارے پاس پورا ٹیبل ہے. اب ہم ذرا اس کو ایکسپلین کرتے ہیں. نصرہ فعل ماضی ہے, اس نے مدد کی. ینصرو مدارے ہے, وہ مدد کرتا ہے, یہ تو آلریڈی ہم جان چکے ہیں. نصرتن اس کا مصدر ہے,
अच्छा, इन 3-8 ये जो 6 फैमिलीज हैं, इनके जो मसादिर हैं, इनका कोई पैटर्न नहीं होता, इनको या तो आपको याद करना पड़ेगा या फिर जो है डिक्शनरी से आपको उनको देखना पड़ेगा। जैसे कि सलासी मजीद फी में हमारे पास पैटर्न मौजूद था, जैसे इस्लामन, राइट, तालीमन, इस्तगफारन, वो एक ही पैटर्न था जिसके ऊपर सारे फैमिली के मसादिर बन रहे थे। बट यहाँ पे हर फैमिली का मसदर मुख्तलिफ होगा, मुख्तलिफ पैटर्न पे हो सकता है और एक से ज़्यादा मसादिर भी हो सकते हैं, इसलिए ये जो है आपको डिक्शनरी से याद करना पड़ेगा या वैसे ही आपको विकबरी में इजाफे के लिए खुद याद करना पड़ेगा। फाहुआ नासिरुन, हेल्पर, मदद करने वाला, राइट, फाइल, ये सब फाइल है, काम करने वाला है। पैसिव की तरफ आते हैं, वही पैटर्न है साउंड्स का, जैसे वहाँ था, जैसे असलमा उसलीमा था, ऊ ई साउंड थी पैसिव की, यहाँ भी वही पैटर्न ऊ ई एंड ऊ आ साउंड आएंगे, राइट। नुसीरा, उसकी मदद की गई, युनसरू, उसकी मदद की जाती है, राइट। नुसरतन, फहुवा मंसूरुन, वो जिसकी मदद की जाए, अल अम्रु मिन्हु उनसुर, मदद कर, मन नहीं अनु ला तंसुर, मत मदद कर, बदरफ मिन्हु मंसरुन मंसिरुन व मंसरतुन, इसके लिए तीन डिफरेंट लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं जिनके पैटर्न मंसारुन, मन मीम से स्टार्ट होता है, मंसारुन मंसिरुन मंसरतुन। अगर आप देखेंगे तो जो आइन आइन कलमा है इसके ऊपर फोकस है, इसमें यहाँ पे सौत पे ज़बर आ जाती है, यहाँ पे सौत पे ज़ेर आ जाती है, यहाँ पे फिर सौत पे ज़बर और रा पे भी यहाँ पे आखिर पे तुन का इज़ाफ़ा हो जाता है, मंसरुन मंसिरुन व मंसरत। ओके जी, अब अगर हम इसको देखें, छोटी सी हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। नसरा यंसुरु नुसरतन फाहुआ नासिरुन, इसम फाइल, फाहुआ मंसूरुन, इसम मफूल, इसकी हम ये हमें थोड़ा सा डिफरेंट है, बाकी तो हम ऑलरेडी कर चुके हुए हैं और ये डिफरेंट है। फहुआ नासिरुन, इसका अगर आप पैटर्न देखें, इसका पैटर्न क्या है कि रूट लेटर्स आप अगर डालते हैं इसके अंदर, यहाँ पे आके देखते हैं इसका पैटर्न, ये देखें नासिरुन, नून आ गया रूट लेटर का, देन अलिफ इसके अंदर ऐड ऑन हुआ है, फिर स्वाद आ गया रूट लेटर का, राइट, एंड देन रा आ गया रूट लेटर का, स्वाद के नीचे जेर आ रही है और रा के ऊपर जो है तनवीन है, दुमा है, तनवीन है। तो अगर हम इसी तरह ये दूसरे हमारे पास वर्ब पढ़ रहे हैं, इनको हम फिट इन करके देखते हैं, आबदा इसम फाइल में अगर हम देखते हैं तो ये क्या बनेगा, जैसे नासिरुन था, नासिरुन था, आबिदुन आबिदुन, और मफूल में जाएँ तो जैसे मंसूरुन था, मन, ये मीम हमारे पास एक्स्ट्रा वर्ड इसके अंदर वर्ड ऐड हुआ है और वो ऐड हुआ है, राइट, और बाकी हमारी ये हरकत के साथ हम इसको पहचानेंगे, लाइक नासिरुन मंसूरुन। अभी हमने आबदा किया है तो आबिदुन माबूदुन माबूदुन, मीम इन के ऊपर जज़म, बा के ऊपर पेश, एंड वो आपके पास ऑलरेडी पैटर्न के अंदर मौजूद है और ये दुम्मा भी पैटर्न के अंदर मौजूद है, माबूदुन आबिदुन माबूदुन नासिरुन मंसूरुन। दूसरा वर्ड आपके पास वर्ब आता है अलीमा, आलिमुन मालूमुन आलिमुन मालूमुन। फिर आपके पास आता है शकरा, शाकिरुन मशकूरुन शाकिरुन मशकूरुन, लाइक फर्स्ट लेटर के बाद फौरन बाद अलिफ, देन ई साउंड और आखिर पे जो है डबल तनवीन, शाकिरुन मशकूरुन। फिर आपके पास है दाराबंद सामिया, दारीबुन दारीबुन मदरूबुन दारीबुन मदरूबुन, सामिया है तो सामीउन मसमूउन सामीउन मसमूउन। अगर आप देखें तो ये पैटर्न ये है, फाइलुन मफ़ूलुन फाइलुन मफ़ूलुन। के फिर आपके पास है हसीबा, हासिबुन महसूबुन
हासिबुन महसूबुन। इस फैमिली पूरी जो ये सिक्स फैमिलीज़ हैं इनके फाइल और मफूल इसी सेम पैटर्न पे होते हैं। जो हमारी एट फैमिलीज़ थी लास्ट, उसके अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो उसके पास उसमें आपको फाइल में मुई एंड मुआ का पैटर्न था। दैट मुस्लिमुन मुस्लमुन, देन था मुअल्लिमुन मुअल्लमुन, फिर आपके पास था इस्तग़फ़ारा में जाए तो मुस्तग़फ़िरुन मुस्तग़फ़रुन, मुजाहिदुन मुजाहदुन। इस आपके पास जो है मू ई एंड मू आ पैटर्न था मजीद भी में, बट यहाँ पे आपके पास पैटर्न है आता है आ ई उन मन मीम है और वाव एड ऑन होता है। नासिरुन मंसूरुन, ज़ारिबुन मदरूबुन, सामियुन मस्मून, शाकिरुन मशकूरुन, आबिदुन माबूदुन। राइट, ये आपके पास पैटर्न है। और यहाँ जो है मस्तर में ये आपको देखिए डिफरेंट दिखाए गए हैं, कभी नुसरतुन आएगा आपके पास, कभी नसरन है जो अभी हम कर रहे हैं। इस तरह यहाँ पे जो है पैटर्न आपके पास डिफरेंट हो सकते हैं मस्तर के। मादी में अगर आप इसका देख लें, थ्री लेटर्स होते हैं सलासी मुजरद में, तीनों के ऊपर ज़बर आ रहा है। दूसरे में देखिए यन सूरू आपके पास आ रहा है, ये भी आपके पास लेटर रेड क्यों है, क्योंकि ये आइन लेटर जो है इसके ऊपर हरकत हर मतलब ग्रुप वाइज डिफरेंट हो जाएगी, इसको फोकस कीजिएगा, बाकी ये सेम रहेंगी। इसी तरह यहाँ देखें पैसिव में अगर आप आते हैं ऊ ई राइट एंड ऊ आ साउंड आ जाएंगे। नहीं में अगर आप आते हैं कमांड में आते हैं उनसुर, ये भी हम लोगों ने पहले पढ़ी हुई है सलासी मुजरद की कमांड कैसे होंगी, ये आपके पास ये जो लेटर है ये आपके पास डिफरेंट हो जाएगा हर उसके अंदर, उसमें अकॉर्डिंग टू द लेटर्स के ऊपर जो आपके पास हरकत होती है। लातनसुर राइट, लात लाता लाता आएगा, और लाता ये हर फैमिली के अंदर इसी पैटर्न पे आएगा। लातनसुर लातस्मु लातस्मी आगे उसके साउंड्स के अकॉर्डिंग यहाँ चेंज आती जाएगी। यहाँ देखिए मनसारुन, मीम पे ज़बर नून पे जज़म स्वाद पे ज़बर एंड देन दुमा, मनसारुन मन सीरुन मन सरतुन राइट, मद राबुन मद रीबुन मद रबतुन। सामिया पे जाए फतह पे जाए मफ्ताहुन मफ्तीहुन मफ्ताहतुन, सामिया पे जाए तो मसमाउन मसमीउन मसमाआतुन मसमाउन मसमीउन मसमाआतुन। तो ये है हमारा नसरा फैमिली, ये जो सलासी मुजरद मजीद फीकी फैमिलीज़ हैं उनका पैटर्न है। आज का आपका होमवर्क क्या है कि आपने नसरा की टेबल को अच्छी तरह से याद करना है और लिखना है, पूरा इस टेबल को लिख के भेजना है विद मीनिंग, ठीक है। ये इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि लास्ट टाइम हम लोगों ने इसको जस्ट याद किया था, अब ये रिवीजन भी हो जाएगी और इस तरह जो न्यू चीज़ें ऐड ऑन हुई हैं वो भी आपके आपको याद हो जाएगी। लेट्स स्टार्ट, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसरा यंसुरु नुसरतन फहुवा नासिरुन, नुसिरा युनसरु नुसरतन फहुवा मंसूरुन, अल अम्रु मिन्हु उनसर वन नहयु अन्हु ला तंसुर, अज़र्फु मिन्हु मंसरुन मंसिरुन व मंसरतुन। इसी पैटर्न पे अगर हम करते हैं दरबा, दरबा यदरीबु ज़रबन फहुवा दारिबुन, दूरीबा युदरबु ज़रबन फहुवा मदरूबुन, अल अम्रु मिन्हु उद्रिब व नहयु अन्हु ला तद्रिब, व ज़र्फु मिन्हु मदरबुन मदरीबुन व मदरबतुन। फतह यफ्तहु फतहन फहुवा फातिहुन, फूतिहा युफ्तहु फतहन फहुवा मफ्तूहुन, अल अम्रु मिन्हु उफ्तह व ज़र्फु मिन्हु ला तफ्तह व सॉरी अल अम्रु मिन्हु उफ्तह व नहयु अन्हु ला तफ्तह व ज़र्फु मिन्हु मफ्तहुन मफ्तीहुन व मफ्ताहतुन। इनके अंदर जो है इनके मदारे में, इस फैमिली के मदारे में थोड़ी सी चेंज होगी जो हम इंशाल्लाह बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हमने इनको जस्ट याद करना है, नसरा टेबल आपने याद करना है
और याद करके लिख के मीनिंग के साथ भेजना है, ये आपका होमवर्क है। बारकल्लाहु लि व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम।